हाय दोस्तों। हाय। तो दोस्तों आज हम इंदौर में आए हैं, भूरेलाल मौर्य और मैं मुकेश सेनानी। और आज हम चिड़ियाघर में आ रखे हैं, तो हम चिड़ियाघर का लोकेशन पूरा बताएंगे और आखिर तक वीडियो में बने रहना दोस्तों, है ना। तो हम सबको बताएंगे दोस्तों, मैं आखिर तक वीडियो में बने रहना दोस्तों। भाई दोस्तों, हमारा मुकेश सेनानी टिकट कटवाने जा रखा है अभी। पानी का थोड़ा हम अभी अंदर चिड़ियाघर में जाएंगे, उसका पूरा जीव जंतु का लोकेशन बताएंगे। हाँ तो दोस्तों हम आ गए हैं भूरेलाल मौर्य के साथ। और भूरो, ये गाड़ी किसके लिए बनी हुई है? ये जो बुजुर्ग लोग आते हैं उनके लिए, हाँ अंदर दोस्तों, घूमने के लिए। अंदर घूमने के लिए वो वाली गाड़ी ठीक है, है अभी दोस्तों। अंदर आ गए, हम सब लोकेशन बताएंगे। हाँ दोस्तों, और पहुँच गए हैं चिड़ियाघर में, तो बताएंगे दोस्तों, है ना। तो दोस्तों अगर रुके आने टाइम नहीं है अभी, तू नहीं देख, टाइम नहीं को। यहाँ जंगली से वीडियो बताएंगे दोस्तों। दोस्तों हम आ गए, दोस्तों तो हम आ गए हैं अभी, और हम तो देखो ऐसा दिखा दोस्तों। दोस्तों देखो यहाँ से देखते हैं अपन, और इस वाले कांच में देखना दोस्तों, अपन देखो उल्टे दिखेंगे दोस्तों। ये देखो इधर यहाँ से दिखते हैं, लंबे दुबले पतले। दूसरे पतले नंबर दिखने का ये कांच है दोस्तों। और ये वाला अपने हिसाब से ही रहता है दोस्तों, देखो। और ये वाला, अरे वाह यार बोले भाई, मोटे मोटे देख रहे दोस्तों। तो यहाँ छोटे से घूट के। तो दोस्तों ये वाला कांच देखना सबसे ज़्यादा नहीं, ये ऐसा दिखता है दोस्तों, देखो यार दोस्तों। तो दोस्तों का कांच देखो, अब अपन बाहर जाके
इस तरह इसके है मगरमच्छ। तो दोस्तों यहाँ का मगरमच्छ देखो कितना खतरनाक है यार, बड़े बड़े एकदम भगवान को देखने वाला। फोटो खिंचवाई तो सेना ने खिंचवा ले। यहाँ फोटो खिंचवाना है, खिंचवाना चाहता है तो बिल्कुल होगा। यार फोटो खिंचाएंगे? नहीं बाद में खिंचवाएंगे। मोर है, सफेद कलर की मोर। हाँ मोर है, मोर तो दोस्तों और आगे मोरनी। प्रकार की चिड़िया है। वाह, ये केचुए कैसे दिख रहे हैं। बहुत मजा आया यार। पूरा गीला हो गया। इसके लिए दोस्तों है ना, बहुत मजा आया और आप लोग मजे के लिए आते रहना।
हाँ दोस्तों नमस्कार। क्या बेच रहा भाई? भाई हमने चिड़ियाघर देखने आए थे, पूरा देख लिया है। तो दोस्तों बस इतना ही, और आगे का लोकेशन और बताएंगे। बस इतना ही कहना चाहते हैं, बाय बाय।